जहाँ अभी मैंने कल सीखा मेरे बेटे से, ला इलाहा इल्लल्लाह, या अल्लाह हाँ ये इल्लल्लाह। आंटी, ये बहुत बड़ा एक जिक्र है। मैं अल्लाह के बारे सोचना भी एक बहुत बड़ी इबादत है। नहीं उसकी जो नेचर उसने बनाई है, हाँ सब उसके बारे में सोचते रहना चाहिए कि कैसे बनाया, हाँ कि उसने कैसी कैसी चीजें अच्छी ये अच्छी आंटी, ये हमारे लिए बनाई बहुत बड़ी है इबादत ना। है। अगर ये हम बातें सोचे सोचते रहे, देखते रहे, तो हमारे पास तो टाइम ही नहीं दूसरा सोचने के हाँ लिए। الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So we had an email from you know the episode that we did in Urdu, the charm of I we did in Urdu, where we was talking about Tawheed and La ilaha illallah. I was shocked out of my wits here. We get an email the next day from a brother saying, I watched the episode, the Urdu episode, with my mum, and she accepted Islam after. She accepted Islam after. And then he messages back a few days later saying, even my dad's accepted Islam. My dad took a shahada as well. Now, the whole while, I'm like, what? Wow. Like, wow. Thousands for words. You know, you don't realize, subhanAllah, you may say something and Allah Azza wa Jalla may guide someone to Islam through it, right? And straight away, I just thought, yeah, it was amazing. But anyway, I said, let me get on the phone to them. Let me get on the phone to your mom. You know, she may have some questions, whatever have you. So I didn't know what religion she converted from. I assumed it was Hinduism, but Qadarullah, she mentioned to me she used to be from the Sikhi religion, and she converted or reverted from Sikhism to Islam, alhamdulillah. So and alhamdulillah, she mentioned she actually studied Hindi back in India, which is similar to Urdu to some extent. So that's why she was able to understand me. But absolutely lovely auntie, wallahi, lovely auntie. You could tell naturally she had an inclination for Tawheed. She naturally had an inclination to just ask Allah and always remember Allah. And, you know, I believe Allah Azza wa Jal, he perhaps guided her. Wallahu a'la wa a'lam, he perhaps guided her due to that goodness that was in her heart. If anyone else has would like to talk to me about Islam, you may be from a different religion, you may be Christian, maybe Buddhist, maybe Jew, maybe Sikh, maybe whatever religion you may be, or maybe you are Muslim but you're from a different sect, you know, it could be Shi'i or, you know, Sufi or, you know, Ikhwani, whatever have you, you know, whatever it may be, even if, you know, I'm saying whatever it is, feel free to email me, and inshallah ta'ala. And if you have just some general advices that you need for some general stuff, and then, you know, again, feel free to email me, inshallah ta'ala, and I'll be more than happy to do my best to help you, okay? With that said, if you could kindly click the bell button so that you are always updated with regards to the videos that come out on this channel, I'll be ever, ever so grateful. And if you guys can carry on supporting the fundraising that we're doing for this channel, as you can see, this is the second shahada we've taken on Nasir sessions. Or what, rather, I didn't take the shahada myself, but this is the second person who's accepted Islam from Nasir sessions. And there's been many more in between this. We don't put everyone online. Jimmy, am I lying? How many emails do we get people saying, we've been watching your videos, we accepted Islam? Many, right? But alhamdulillah, we've shown you two. I think one every month, like back to back. So actually, we haven't shown it. We've recorded it every month, but you get to see it because it's spread out in different times. So people are not just coming back to the deen who are Muslims. They're not just coming back to Salafiyah, but people are coming from Kufr to Islam. So if you could, inshallah ta'ala, before you watch the rest of the video, maybe pause and just be generous at the link below, inshallah ta'ala, to help us to carry on creating more content. With that said, peace. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Oh, assalamu alaikum, auntie. Kaise hain aap? I'm okay. I'm theek hai. Mashallah, mashallah, mashallah. Sab theek thaak ja rahe? Haan ji. Mashallah, mashallah. So auntie, suna humne ki aapne apni shahadat le li aapki, aap Islam ki taraf aa gaye, mashallah. Thank you. Mashallah, bahut khushi, bahut khushi. तो आई थिंक वो आपका आपके बेटे के साथ आप कुछ देख रहे थे हमारी वीडियोस में से, तो आपने आपको कुछ अच्छा लगा ऐसे ऐसे तो? हाँ जी, उसको उसको अभी 2 साल से ऊपर हो गया। मैं उसको देखती थी, हमको माइंड भी नहीं था कुछ, जब उधर गया वो जी जी तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। तो आप किधर से हैं? वो आपकी परदेश किधर से है? इंडिया से? सॉरी,
आपकी पैदाइश इंडिया से है? हाँ जी, मैं इंडिया से आई थी 85 में इधर। अच्छा जी, अच्छा जी, तो मैं उधर, हाँ उधर की पैदाइश है। अच्छा जी, तो पहले वो आप वो हिंदू होते थे? नहीं, पंजाब, हम पंजाबी हैं, सिख, अच्छा जी, आप सिख होते थे? सिखिज्म, हाँ जी अच्छा सिखिज्म। जी, अच्छा जी, अच्छा जी, माशाल्लाह। तो आपके पास कोई सवाल है जो आप पूछना चाहेंगे? शायद सवाल मैं पूछना चाहती हूँ, मैंने मेरे बेटे को भी पूछा था। जी मेरे को, मैं जब उधर थी दूसरे में, अपने में जी जी सिखिज्म में, जी तो मैं कहीं भी होती थी शावर में, यू नो, तो मेरे को होता था कि मैं उसके साथ कनेक्ट रहने के लिए कुछ बोलूं मुंह में, जी अपने मुंह में। हमारा जो मूल मंत्र होता नहीं जी जी था, जी जी वो मैं कहती रहती थी अच्छा जी, शावर के टाइम भी। अभी बेटा मेरा बोलता है कि अल्लाह का नाम उधर नहीं लेने का है ना, अच्छा जी, बाथरूम में और टॉयलेट में। तो उसके साथ कनेक्ट रहने के लिए कोई रास्ता, कि मेरे को ऐसा होता है कि और कोई मेरे माइंड में कोई दूसरी बात ना आ जी रही जी ना। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह। मेरा मेरा मैं पहले से ऐसा होता था कि मेरे मुंह में वो ही रखती थी, वाहे गुरु सतनाम, है ना, जो भी जी जी हमारा होता था। जी जी तो अभी मैं क्या करूं? बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा। पहली चीज़ आंटी, ये जो आजकल के जो ये जो टॉयलेट उन्होंने बनाए हुए हैं ना, हाँ वो जी, उन किस्म के टॉयलेट नहीं है जो पिछले ज़माने में होते थे, जिधर अगर कोई जाता था वो यूज़ इस्तेमाल करने के लिए, उनका गंद फिर उधर ही बैठता था जितनी देर कोई उसका उसका कोई उसकी साफ़ी कोई साफ़ नहीं करता था। अब सफाई नहीं होती। हाँ, सफाई नहीं होती थी। अब ये जो फ्लश का उन्होंने जो सिस्टम बनाया हुआ ना, ये उन किस्म की टॉयलेट नहीं है। इसलिए काफ़ी काफ़ी जो उलमा ये स्कॉलर्स है ना, उन्होंने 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 ये बताया और ये सिखाया कि ये जो है ना, ये टॉयलेट्स, ये हाँ वो जी, उन चीज़ वो पिछले ज़माने की टॉयलेट्स की तरह नहीं है। तो सेम हाँ जी। हुक्म इधर नहीं होता। उस समय तो हम बाहर जाते थे, यू नो, खेतों में, जी तो वो तो गंदा ही होता था फिर हाँ, राउंड तो अप के, है बिल्कुल, ना। वो तो गंदी जगह है, तो वो हाँ उधर जी, उधर वो काफ़ी काफ़ी खराबियां होती हैं। लेकिन तो अभी ये तो इतना नहीं है कुछ, हम हाँ, तो अभी अगर ऐसी चीज़ फ्लश नहीं कर है देते साथ में थोड़ी दिखता है कुछ, है ना। बिल्कुल। तो इसलिए उलमाए कराम हैं जिन्होंने फरमाया कि ये वो चीज़ नहीं है। इसलिए अगर आप कोई जिक्र अल्लाह का करें, जब आप फॉर हाँ एग्जांपल जी, आप शावर क्योंकि में, मेरे मुंह में रहता है, मेरा उधर में शब्द सुनती रहती थी, मेरा जी हमारा उधर, जी ओ हमारा शब्द होता था अल्लाह तू गनी है ना, वो मेरे मुंह में हर वक्त जी रहता है, जी हाँ जी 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 ना। गनी का क्या मीन होता है? गनी का मतलब कि अल्लाह आप जैसे कोई अमीर, लेकिन के अल्लाह को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हम सब जी फ़कीर हैं, अल्लाह अलगनी है, कि अल्लाह को किसी चीज़ की जी कोई ज़रूरत नहीं है ना, कोई जी वो हर चीज़ से ऊपर है। उनको किसी कोई ना वो किसी मेरे पास इंसान की सीडी होती थी हमारे जो सिखिज्म की, जी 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 सिखिज्म जो हमारे जो उधर के कीर्तन जो करते हैं, आपको जी पता होगा, जी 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 उनकी, वो यही शब्द में बार बार मेरी गाड़ी में लगा रहता था, वही मेरे मुंह में अभी रहता है, जी अल्लाह तू गनी है ना। ये अच्छा मेरे जी बेटे को भी अच्छा लगता था, क्योंकि उसके साथ म्यूजिक होती थी, तो फिर उसको थोड़ा होता था कि जी म्यूजिक नहीं सुन सकते, जी यू नो। जी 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 तो जी माशाल्लाह। तो दूसरी बात मैं बताना चाह रहा थी, वो कोई कोई उलामा ने फरमाया कि फिर भी एहतियात की तरफ से ये टॉयलेट्स में फिर भी नहीं कहना चाहिए। लेकिन फिर आप ऐसे कर सकते हैं, अगर आपने वो ओपिनियन आपने लेना है, तो आप ऐसे कर सकते हैं कि आप वो टॉयलेट के अंदर जाने से पहले आप हाँ जिक्र जी, अल्लाह का कर सकते हैं, तो फिर निकलने के बाद कर सकते हैं कि अंदर जाने से जी पहले तो बाद, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, वो अंदर जाने से पहले करते थे तो फिर वो निकलने के बाद। लेकिन जो जो हम तो आजिज़ इंसान हैं, लेकिन जो हमें लगता है उलमाए किराम के जो ओपिनियन में से सबसे वो सही है, वो है जो मैंने आपको पहला पहला जो मैंने फरमाया था कि वो ये टॉयलेट उन किस्म की टॉयलेट्स की तरह नहीं है, तो जी अल्लाह बेहतर जानता है। और कोई सवाल आपके आपके पास होएगा शायद आंटी? मेरा बेटा बोलता था कि अगर ऊंचे से नहीं बोल सकते, अगर माइंड में आता है तो ठीक है, ठीक है जी, अगर माइंड में तो आए, तो वो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसका कोई बिकॉज़ कुछ नहीं कर सकता ना हाँ, उसका तो फिर कोई कुछ नहीं। अल्लाह ने फरमाया, आप ऐसे जी देखें, इस्लाम का ऐसे है कि अल्लाह ने फरमाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि अगर अगर इंसान को कोई कोई बुरा सोच आता है ना उसके दिमाग में, तो उसको उसको उसकी सज़ा कभी नहीं मिलेगी, क्योंकि उसका तो कुछ इंसान कर ही नहीं सकता वो उस। एक्शन में जब तक नहीं आता तो नहीं है हाँ, ना। तो आप इधर से भी देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आपको कोई बुरा सोच आए
तो आपने उसको नहीं किया, आप एक्शन में नहीं लेके आए, आपको उस, आपको फिर भी उसका सवाब मिलेगा। नहीं सर, उसका सवाब मिलेगा। समटाइम जो है कभी सोच ही होती है अंदर, है ना जी, अपने सोच तो बहुत आती रहती है इंसान के अंदर जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, सारा दिन हम सोचते रहते हैं। उसका तो कुछ नहीं कर सकते, उसका तो कुछ नहीं कर सकते। हाँ नहीं, ये तो, ये तो एक्चुअली अल्लाह के बारे सोचना भी एक बहुत बड़ी इबादत है। उलमा इकराम ने फरमाया कि ये जो तफक्कुर होता है ना, तफक्कुर के आप अल्लाह के बारे सोचें, तो अल्लाह की कायनात की तरफ देखें तो आप सोचें कि कैसे अल्लाह ने ये पहाड़ बनाया, उसकी जो नेचर उसने बनाई है, सब उसके बारे में सोचते रहना चाहिए कि कैसे बनाया, उसने कैसे कैसी चीजें अच्छी अच्छी हमारे लिए बनाई है। बहुत बड़ी इबादत होती है, क्योंकि कोई उलमा इकराम ने फरमाया कि ये है, अगर ये हम बातें सोचे सोचते रहे देखते रहे तो हमारे पास तो टाइम ही नहीं दूसरा सोचने का। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, दिल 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 के अंदर सुभान अल्लाह एक चाहत है कि आप सोचें अल्लाह के बारे, कि आप उस, आप अल्लाह, आप अल्लाह के नाम के साथ तो उनकी जिक्र और उनकी इबादत के साथ आप अपने दिल को आप ऑक्यूपाई से करें, तो ये एक दिल की एक तमन्ना है कि आप और मुझे दें। इससे जब आप अल्लाह को याद करते हैं, आप उनके उनके बारे सोचते हैं, उनके बारे आप उनकी कायनात की तरफ आप देखते हैं, कहते हैं सुभान अल्लाह कैसे अल्लाह ने बनाया। मेरा रात को भी यही होता है, बेड में जाते सोते सोते वक्त यही मेरे माइंड में यही रहता है ना, अल्लाह तू गनी, मेरे मुंह में चढ़ गया अभी जी। जहाँ अभी मैंने कल सीखा मेरे बेटे से ला इलाहा ये बहुत बड़ा है एक जिक्र है, मैं आपको बताता हूँ इसके बारे। ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है ना, ये है सबसे पहली चीज़, आपको पता होगा आपने शहादत लिए माशाल्लाह, ये आप कहते हैं ना, ये जो इस्लाम है ना, तो दूसरे जो सारे जो रिलीजन्स हैं, जो दूसरे सारे जो मज़हब हैं, ये एक वाहिद चीज़ है जो हमें उन सबसे अलग रखती है, कि हमारा ईमान है ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका मतलब कि अल्लाह हम तेरी की इबादत करेंगे। थोड़ी पंजाबी बोलिया आपके लिए, मेरी पंजाबी इतनी अच्छी नहीं है वो। पंजाबी पंजाबी आती नहीं नहीं एक्चुअली मैं समझ सकता हूँ पूरी, लेकिन बोलने में पाकिस्तान से जी, मैं पाकिस्तान से, मैं लाहौर में से भी हूँ, लेकिन वो बात यह कि घर में हम उर्दू बात करते थे, मेरे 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 जो फादर थे ना वो हमारे साथ पंजाबी में बात करते थे, इसी समझ तो पूरी आती है, लेकिन हम उनको जवाब उर्दू में देते थे, क्योंकि कभी जवाब हाँ ठीक है। तो अगर आपके लिए आंटी अगर आसान है, आप मेरे से पंजाबी में बात कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम जो कि आपके लिए आसान होगा। नहीं बेस्ट, मैं हिंदी समझ लेती हूँ, मेरे हिंदी उधर इंडिया में सब्जेक्ट होता था ना। हाँ तो आप फिर आपको तो आती है, मेरे को लिखनी भी आती है। माशाल्लाह आपको तो कमांड है फिर बॉडी पे। आंटी तो फिर मैं आपको बता रहा था, ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है वो है जो एक वाहिद चीज़ जो हमें सारे जो दूसरे जो रिलीजन है ना उनसे अलग रखती है, कि हम कहते हैं अल्लाह आपने हमें बनाया, आपने हमें बनाया, तो हम इबादत आपकी ही करेंगे। आप देखिए हिंदू लोग क्या करते हैं, वो कहते हैं अल्लाह आपने इबादत, आपने हमें बनाया, लेकिन हम भगवान की पूजा करेंगे। हर हर जो जो रिलीजन है ना, इनमें से ये कोई होता है, मानते सब उसको एक ही है। हाँ लेकिन इबादत किसी और की से है। हाँ किसी और किसी और की इबादत कर देते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। जैसे आप देखें, अगर आप इंसान को कहें कि देखो मैं आपकी माँ हूँ, तो आप उसके लिए हर चीज़ करें, बड़ा होके वो आपको कहता है माँ मैं आपको माँ नहीं मानूंगा, मैं किसी और को माँ मानूंगा, तो मैं जब काम करूंगा पैसे मैं उसको भी भेजूंगा, जब वो बीमार होगी मैं उसकी बीमारी में उसकी देखभाल करूंगा, तो आपको भूल जाता है। अगर कोई उसको पूछता है यार वैसे तेरी माँ कौन है, वो कहेगा वो बताएगा मेरी माँ ये है, इनसे मैं पैदा हुआ था, लेकिन मानता है दिल में कि हाँ ये मेरी माँ है, लेकिन उसके जो करदा कुछ नहीं है। हाँ करदा कुछ नहीं है, करदा हर चीज दूसरी औरत के लिए, दूसरी औरत के वास्ते हाँ? वो किसी और के तो या मेरे को तो बुरा ही लगेगा फिर। बिल्कुल बिल्कुल है ना, किस वास्ते, क्योंकि एक शिर्क है, शिर्क का मतलब के तुसी सॉरी मेरी कोशिश है कोई बात नहीं हिंदी चलेगी इंशाल्लाह, शायद आपके साथ थोड़ी प्रैक्टिस होगी। वो शिर्क का मतलब होता है कि देखें आप एक चीज की आप शेयरिंग कर रहे हैं, कि एक चीज अल्लाह के लिए, लेकिन आप किसी पत्थर को दे रहे हैं, किसी दरख्त को दे रहे हैं, या किसी और आदमी को दे रहे हैं, आप कह रहे हैं अल्लाह ये जो आपका हक है ना कि मैं दुआ आपसे करूं, मैं आपसे पूछूं, मैं आपसे मांगूं, मैं आपका जिक्र करूं, मैं अब किसी और पत्थर का या किसी बुत का या किसी इंसान का मैं कहूँ, या किसी कब्र का मैं कहूँ कि
मैं कहूँ कि या वली या ये या वो आप मुझे दें, आप मुझे दें, आपको अल्लाह से पूछने, ये चीज़ आंटी, ये इसको ये शिर्क होता है. तो ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब है कि अल्लाह मैं सिर्फ आपसे पूछूंगा, मैं आप सिर्फ आपसे मांगूंगा, मैं आपसे आपसे मांगना मेरे को बस, यही है यही है. तो ये एक मैं आपको एक कहानी बताता हूँ, ये एक नबी, ये एक बहुत बहुत खूबसूरत कहानी है, जो कि आपने कहा ना कि आप कुछ कहना चाहते हैं हर वक्त पे. आप ये देखें, वो मूसा अलैहिस्सलाम कि एक वो एक पैगंबर थे, शायद आपने सुना हुआ है उनका नाम मूसा, वो इंग्लिश में वो कहते हैं मोसेस, शायद सुना है. जी हाँ, मूसा अलैहिस्सलाम, वो अल्लाह के एक बहुत पहुँचे हुए नबी थे, नबी बेहतर है लफ्ज़ इस्तेमाल करने के लिए, वो अल्लाह के नबी थे. तो उनकी एक दफ़ा अल्लाह के साथ एक बात हो रही थी, क्योंकि अल्लाह उनसे डायरेक्टली बात करते थे. वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीम, अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि हम कि वो मूसा से बात करते थे. तो उनकी बात हो रही है मूसा से, तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से पूछे, कह रहे हैं या, वो कह रहे हैं या मेरे रब, या अल्लाह मुझे कोई चीज़ सिखाएं, वो चीज़ जिसके साथ मैं आपका याद रख सकूं, तो मैं आपसे उससे दुआ कर सकूं, मैं आपसे मांग सकूं, मैं आपसे उस चीज़ से पूछ सकूं. अल्लाह ने फरमाया कुल या मूसा को ला इलाहा इल्लल्लाह, आप कहें ला इलाहा इल्लल्लाह, ये आप अपनी जबान पे रखें. लेकिन ये तो चीज हर मुसलमान जानता है, हर आदमी बाथरूम में नहीं बोल सकते ना. मैं आपको वो अभी आती हूँ उस पर. तो वो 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 मूसा अलैहिस्सलाम वो उनके दिमाग में था कि ये कोई स्पेशल चीज़ नहीं है, मैं कोई एक्स्ट्रा मांग रहा हूँ, मैं कोई और मांग रहा हूँ. तो अल्लाह ने फरमाया उनको, अल्लाह ने कहा कि, तो उन्होंने कहा या अल्लाह ये तो आपके हर कोई जो मुसलमान जो आपकी इबादत करता है वो ये मानता है, वो ये कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, वो कोई नई चीज़ नहीं है, मुझे कोई एक्स्ट्रा कोई नई चीज़ चाहिए. अल्लाह ने फरमाया या मूसा, अगर ये जो सात आसमान हैं, तो ये जो ज़मीन, ये जो अर्द है, ये जो अर्थ है, तो ये जो आसमान है, हेवंस एंड अर्थ, ये अगर जो नहीं होती जिसमें वो मेजरमेंट होता है, मैं उर्दू में मुझे उसका लफ्ज़ नहीं आता, लेकिन वो इंग्लिश में स्केल कहते हैं, मालूम स्केल, हाँ स्केल, हाँ. तो अल्लाह ने फरमाया कि अगर ये जो सात आसमान है, तो अगर ये जो ज़मीन है, अगर स्केल के एक हिस्से में हुए, तो ला इलाहा इल्लल्लाह दूसरे हिस्से में हुए, ला इलाहा इल्लल्लाह सात आसमानों से और ज़मीन से भी वो ज़्यादा उसका वेट होएगा स्केल में. इससे ये हम समझते हैं कि जो क्यामत के दिन वो जो स्केल्स होंगे ना, जिसमें हमारे अच्छे काम डालेंगे बुरे, हाँ, बुरे, हाँ. आप देखिए, अगर आप ला इलाहा इल्लल्लाह के तो पता क्या बोलते हैं, तकरी, जिस अता तकरी, हाँ बिल्कुल, तकरी तकरी, जी तकरी तकरी, बिल्कुल. तो तकरी दिच अच्छे अच्छे आमाल, तो बुरे आमाल सब उस पे वो डालेंगे वो अल्लाह सुभान व तआला. तो आप देखें, अगर आप और मैं चाहते हैं कि हमारे जो अच्छे काम है ना, वो ज्यादा ज्यादा जोर उनमें होए, क़यामत के दिन में उनका उनकी कीमत बहुत होए, उनका वेट बहुत होए, तो कैसे, हाँ. तो इससे हम सीखते हैं, अगर आप ला इलाहा इल्लल्लाह आप कहेंगे ना, आप कही जाएंगे, आपकी जो स्केल उधर है ना उस दिन पे बहुत हैवी होगी. आप देखें जो सूरज भी है, तो ये जो प्लैनेट्स है सारी यूनिवर्स, सात आसमान, इन सब से भी ज़्यादा अगर आप एक दफ़ा अल्लाह के लिए दिल से सिर्फ अल्लाह के लिए आप कहें ना ला इलाहा इल्लल्लाह, आप ये अगर लफ्ज़ कहें ना आंटी, तो एक दम आप देखें पूरा जो आपकी जो स्केल है ना सुभान अल्लाह, इतनी है, कितनी हैवी होगी. अगर एक दफ़ा आप कहें सारी सात आसमानों से भी, ये ज़मीन, ये पूरी ज़मीन, ये सारे पहाड़ों से भी, सब चीज़ों से भी उसका वेट ज़्यादा है, तो अगर आपने 100 दफ़ा दिन में कह दिया, अगर दिल से हो तो, हाँ अगर दिल से हो ना, जी. तो दूसरी जो बहुत प्यारी चीज़ है ना आंटी, ये इस जिक्र के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी वफ़ात आती है, जब वो फोत होता है, तो जो आखिरी जो लफ्ज़ उसकी ज़बान पे होए ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह दखल जन्नत, वो जन्नती है, वो जन्नती जा रहा है. कि अल्लाह ने कितनी तौफीक दी कि जो आखिरी लफ्ज़ उसके जो मुँह से निकला वही था जो चीज़ अल्लाह को सबसे प्यारी, वो चीज़ जिसके लिए अल्लाह ने उसको बनाया, वो चीज़ जो जन्नत की चाबी है, वो आखिरी लफ्ज़ अल्लाह की तौफीक से उसकी उसके ज़बान पे ये बात मैंने सीखी, जब मैं भी सीखा था कि वाहेगुरु निकलता है जब मारने लगते कभी, जी, तो फिर वो भी जन्नत को चला जाता है. लेकिन आंटी, वो वाहेगुरु का मतलब क्या होता है?
पता नहीं, मैंने भी निकाला डेफिनेशन क्या है जी, समझ पूरा मेरे को भी नहीं पता, वही तो। अच्छा जी, पता कुछ नहीं था मेरे को, जो मेरा बेटा क्वेश्चन करता रहता था, जी मैंने बोला कि मेरे को कुछ नहीं पता जी ना। मुझे मुझे इतना शायद नहीं पता, लेकिन गुरु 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 रब का नाम तो नहीं है ना? गुरु तो टीचर होता है ना फिर। हाँ, सो इसी इसी जो मैं आपको पहले बता रहा था, जो जो फ़र्क इस्लाम और दूसरे मजहबों में है कि हम वो अल्लाह का नाम लेते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम दुआ करते हैं, ज़रूर हम उनके लिए दुआ करते हैं, हम कहते हैं अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, हम कहते हैं वो अल्लाह। क्या है कि हमारा जो होता था गुरु ग्रंथ साहिब, वो जरिया था ना, अच्छा उसके जी जरिए कोई जाते। मैंने तो कथा में यही सुनती थी, मैं जी सुनती रहती थी, जो होते नहीं हमारे मलाना होते थे अच्छा जी, ग्रंथ, जो कथा करते वो जो हैं, आप सिखाते मलाना हैं बोलते इधर है ना, या जी, वो करते रहते थे बात ऐसे, तो मैं वो भी सुनती रहती थी। तो वो भी ऐसे बात करते थे कि जरिए है सबके, जो जो हिंदुज्म में वाले लोग हैं वो स्टैचू के आगे माथा टेकते रहते हैं ना, उसके साथ जुड़ने के लिए। तो जो हमें, हम गुरु ग्रंथ साहब के आगे माथा टेकते हैं, तो अच्छा जो जी, मुस्लिम भाई है मतलब सजदा, वो पढ़ के मॉस्क में जाते हैं, तो उधर पढ़ के उसके साथ जुड़ते हैं, तो है ना। जब ने कहा माथा जब टेकते हैं, मतलब कि जो जो सर नीचे करके जो जमीन पे, हाँ जी, हाँ वो या सजदा जी, सजदा, ये मैं कह रहा हूँ, ये हमारा कि हम सिर्फ अल्लाह, ये हम अल्लाह से ही करते हैं हम। इवन ये जो कुरान है हमारा, जो जो हाँ अल्लाह जी, की जो एक कि कलाम, किसी के आगे नहीं है, सिर्फ डायरेक्शन है सिर्फ ना एक। डायरेक्शन अल्लाह के लिए, कोई हाँ कोई जी, जरूरत हाँ नहीं कि ये भी आप मुझे अच्छा लगा वैसे, कि हाँ डायरेक्ट कोई किसी कनेक्शन, के आगे नहीं जाना है ना, हाँ बिल्कुल। ये आप दुआ, ये जो आयत देखिए कुरान में अल्लाह ने कहीं फरमाया, भी जाते हैं आप डायरेक्शन रखने का बस, है ना। बिल्कुल। मैं आपको इस मौजू पे मैं आपको एक बहुत बड़ी बहुत प्यारी चीज़ बताता हूँ। आप देखिए जो कुरान में एक डिस्कशन है, जो अल्लाह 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 एक बात कर रहे हैं, तो उसमें काफ़ी डिस्कशंस अल्लाह ने वो हमारे लिए भेजी हैं, जो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह सुबहानहू व तआला के वो बीच में थे। फॉर एग्ज़ाम्पल, लोग आते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सवाल पूछते थे कि हम इस मौजू में हम क्या करें, इस मौजू में हम क्या करें, या इस मौजू में हम क्या करें, तो अल्लाह जवाब देते थे। अल्लाह कहते थे यसअलूनका अनिल खमरी वल मैसर, के वो आपको पूछ रहे हैं शराब के बारे, कुल मोहम्मद आप उनको बताएं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोई और सिचुएशन में यसअलूनका अनिल महीद, अल्लाह ने फरमाया कुल आप बताएं मोहम्मद इनको, कि अल्लाह कहते हैं कि ये कुरान में काफ़ी काफ़ी आता है, वो पूछ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं, तो तुम मोहम्मद बताओ, तुम मोहम्मद बताओ, मोहम्मद तुम बताओ, तुम बताओ, तुम बताओ। ये एक अल्लाह का होता है कि उन्होंने आपसे सवाल पूछा, मैं जवाब आपको दे रहा हूँ, आप उनको वापस जवाब दें। लेकिन एक जगह में कुरान में अल्लाह ने जब अल्लाह को सवाल उन्होंने पूछा ना, अल्लाह ने नबी जी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वो इस डिस्कशन से जवाब, जब अल्लाह ने वापस जवाब दिया ना, अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी डिस्कशन से निकाल दिया। मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि इसमें एक बहुत बहुत प्यारी चीज़ है। लोगों ने पूछा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के अल्लाह के बारे कुछ बताएं आप, वो अल्लाह के बारे पूछे थे। अल्लाह ने कहा कि वइदा सअलक इबादी अन्नी, कि अगर मेरे जो ये इबाद हैं, ये जो मेरे इबाद हैं, अगर वो मेरे बारे आपसे कुछ पूछें, तो फिर उनको अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आप फिर उनको बताएं, अल्लाह ने खुद ही जवाब दिया, मैं करीब हूँ, मैं करीब हूँ, मैं करीब हूँ, अपने अर्श के ऊपर है रब, आसमान के ऊपर, सात आसमान है, सबसे जो पहुँचा हुआ आसमान है उसके ऊपर अल्लाह रब की अर्श है, तो अल्लाह सुबहाना व तआला वो फिर अर्श के ऊपर है, लेकिन मतलब कि मैं आपके करीब हूँ, कि मैं आपकी बात सारी सुन रहा हूँ, मैं आपको देख रहा हूँ, सुनता मैं जवाब भी आपको देख सकता हूँ। तो आप देखिए, क्योंकि ये जो मौजू था ना, ये जो जवाब अल्लाह दे रहे थे ना, वो कुर्ब के मौजू पे था, यानी कि वो उस मौजू पे था कि अल्लाह बताना चाह रहे हैं कि मैं करीब हूँ। अगर अल्लाह ने कहा मोहम्मद तुम उनको बताओ कि मैं करीब हूँ, इसका मतलब है कि शायद इंसान सोचेगा अल्लाह इतने करीब नहीं है, हमें फिर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू जाना पड़ता है अल्लाह के पास पहुंचने के लिए। लेकिन ये सही है कि उनकी सुन्नत के बगैर आप अल्लाह के पास नहीं पहुंच सकते, लेकिन अगर आप अल्लाह से पूछना चाहें, आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं, आपको नहीं जाना, ये ज़रूरी नहीं है कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएँ तो फिर आप अल्लाह से पूछें। तो ये जो ज़्यादा बात को कन्फर्म करता है कि फिर साथ ही उसके बाद जब अल्लाह ने फरमाया कि मैं आपसे करीब हूँ, अल्लाह ने फरमाया क्या, उन्होंने कहा उजीबु दावत दाई इदा दान, कि कोई भी जो भी हो जो मेरे से दुआ करता है, जो मेरे से पूछता है, मैं उसका जवाब देता हूँ।
देता है, हाँ देता तो आप देखें है? आप देखें कि अगर अल्लाह ने उस इस निज़ाम में अल्लाह ने फिर से अगर कह दिया था, अगर अल्लाह कहते सुभानअल्लाह कुल कि मोहम्मद तुम उनको बताओ मैं करीब हूँ, तो तुम उनको बताओ कि मैं जवाब देता हूँ, ऐसे ऐसे वो लगना था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू जाना पड़ता है जवाब, हाँ लेकिन बेशक उनकी सुन्नत के बगैर आप नहीं पहुँच सकते अल्लाह की तरफ, उनकी बात उनकी टीचिंग्स पे आपने ज़रूर अमल करना है, उनके बगैर आप अल्लाह की तरफ नहीं पहुंच सकते, लेकिन जब आपने अल्लाह से सवाल पूछना है या अल्लाह से आपने दुआ करनी है आप डायरेक्टली जा सकते हैं। तो ये एक इस्लाम की एक वाहिद चीज़ है आंटी, जो शायद आपने देखा होगा इंडिया में ये चीज़ है ना जी, जब हमारे उधर होती थी मैं जी तो और देते नहीं हूँ बंदे को अरदास कर दे, ये मैं तेरे को 10 पाउंड देता हूँ, 11 पाउंड देता हाँ, हूँ तो मेरे लिए अरदास कर दे, उसके हाँ, आगे मैं तेरे खड़ा वास्ते दुआ करूंगा, मैं तेरे क्यों करे अरदास, हमारी भी सुनता है वो। हाँ मैंने बिल्कुल कभी ऐसे नहीं कराया था, मैं खुद माशाल्लाह करती थी है माशाल्लाह ना माशाल्लाह कभी नहीं, क्योंकि उस समय उस बंदे का ध्यान कहाँ है हमको थोड़ी पता हाँ बिल्कुल। तो है, ये तो जो अपने दिल से निकली है तुम्हारे दिल बिल्कुल से वो निकलेगी सीधी, जो आप मांगना चाहते हैं उससे बिल्कुल है ना, बिल्कुल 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 आप अल्लाह से डायरेक्टली पूछो। तो आपने शायद आंटी जैसे हमने आपने देखा डायरेक्ट होगा क्यों नहीं बात कर सकते हम। कोई लोग हैं वैसे, लेकिन जिन्होंने काफ़ी वो गलत कर दिया है दीन के मुताबिक से, जी वो कब्रों पे जाते हैं, ये कोई लोग भी हैं जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, वो मेरा कहते तो हैं एक्सपीरियंस है, मेरे को कोई तकलीफ में मैं होती हूँ ना, जी मैं जात उसको कहती हूँ, सुनता है बिल्कुल लाजमी सुनता है वो। बिल्कुल लाजमी, अल्लाह अल्लाह तो एक इसीलिए कीड़े की भी मेरे को सुनता बहुत है। अच्छा लगता है कि मैं उससे बातें करूं। हाँ नहीं बिल्कुल बिल्कुल आप अल्लाह से आप करें आप करें। एक चीज़ मैंने आपको बतानी थी जो मैं भूल गया आपको बताना, आपने कहा था कि आपको बहुत अच्छा लगता है कि आप हर वक्त में आप अल्लाह की मेरे मुंह में हो, हाँ हाँ मुंह में जी हो। मैं कनेक्टेड हूँ उसके हाँ साथ तो मैं बस। आपको एक एक आयत बताना चाह रहा हूँ जो इंशाल्लाह आपको बहुत खुश करेगी। अल्लाह जब एक डिस्क्रिप्शन दे रहे थे ना लोगों की कुरान में, जो लोग जी जो जो जन्नत पहुंचेंगे, तो जो अल्लाह के बहुत बहुत अच्छे इंसान है, अल्लाह ने फरमाया इन्ना फी खल्क़ السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار। अल्लाह ने फरमाया ये लो इंसान है जो अल्लाह की याद हर वक्त में वो अल्लाह की याद में होते हैं, सॉरी वो अल्लाह को याद रखते हैं हर वक्त में। अल्लाह ने कहा कि वो खड़े होते हैं अल्लाह को याद रखते हैं, बैठे होते हैं अल्लाह को याद रखते हैं, अगर वो अपनी साइड भी अगर वो लेट भी जाए ना वो अल्लाह को याद रखते हैं सुभान व जाग तआला। जाते जाते सो जाते, हाँ फिर अल्लाह ने फिर अल्लाह ने फिर जाग भी उठते हैं ना रात को भी, कभी आपको जाग नहीं आ जाती हाँ रात में, तो अल्लाह कभी को उठ याद रखते जाते हैं हैं तो बिल्कुल उसका मुंह से नाम निकलता फिर। बिल्कुल। तो यही है कि हर हर सिचुएशन में वो अल्लाह सुबहान व तआला को याद रख रहे हैं। फिर अल्लाह ने हाँ जी फरमाया कि ये फिर अल्लाह बताते फिर अल्लाह सुबहान व तआला ने हमें बताया, उसके बाद ये लोगों की दुआ वो दुआ करते हैं आखिरत में। पता है अल्लाह ने इन लोगों के बारे क्या फरमाया, अल्लाह ने क्या فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع أجر لا أضيع أجر من لا أضيع أجر من آمن منهم من ذكر أو أنثى। الله سبحانه وتعالى فرمایا کہ میں جواب دیتا ہوں, میرا جواب ان لوگوں کو یہ ہے, یہ جو مجھے یاد رکھتے ہیں, یہ جو مجھ سے پوچھتے ہیں, یہ جو مجھ سے مانگ رہے ہیں, میرا جواب ان کو ہے کہ یہ جو ان کا جو ثواب ہے نا میں ان کو بیسکلی ضرور دوں گا, تو میں ان کو جنت میں پہنچاؤں گا لازمی۔ اللہ نے کہا کہ میں خود ہی جواب دے رہا ہوں ان کو کہ میں ان کو جنت میں پہنچاؤں گا, کیونکہ وہ لوگ تھے وہ جن میں سے جو اللہ کو اللہ سے ایسے دعا کر رہے تھے, تو وہ ہر وقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد رکھ رہے تھے, وہ دیکھ رہے تھے کائنات کی طرف, وہ اللہ کا ذکر ہو رہا تھا ان کو, اللہ کا ذکر کر رہے تھے وہ سبحانہ و تعالیٰ۔ تو آنٹی یہ بہت اچھی چیز ہے, بہت اچھی چیز ہے, تو آپ اللہ کو ہر وقت میں آپ ایسے یاد رکھیں۔ اولسو ایک اور چیز میں نے کہنی تھی, آپ نے کہا تھا کہ وہ آپ نے سیکھا ہوا تھا وہ سکھزم سے, وہ کہتے ہیں اللہ تو غنی ہے, تو ایک اور چیز آپ کہہ سکتے ہیں, اللہ تو غنی رحیمہ کریمہ, تو آپ ایک اور چیز کہہ سکتے ہیں جو اللہ نے وہ قرآن میں بھی فرمایا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں سکھایا, اللہ سے انہوں نے سیکھ کے سکھایا, وہ ہے اللہ اکبر۔ اس کا مطلب اس سے بھی زیادہ ہے, اللہ اکبر اس کا مطلب اللہ تو گریٹ, تو ہی گریٹسٹ ہے, گریٹ نہیں کہ آپ کے بغیر کوئی ہے ہی نہیں جو آپ کو اگر جو
جو جو گریٹنیس جو ہے نا ہر چیز میں وہ آپ کی ہے یا رب. آپ کو کسی انسان کی ضرورت نہیں, نہ کسی مال یا دولت کی ضرورت, آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. آپ ہر چیز سے اوپر ہیں, ہر چیز سے آپ پہنچے ہیں. یا رب اللہ اکبر. تو یہ اپنے آپ سے ہے نا جی, اس کو کسی نے نہیں بنایا, اپنے آپ سے. بالکل هو الاول والآخر. تو آپ یہ آپ ایسے آپ یہ آپ یہ جو دعا ہے نا آنٹی جی, لا الہ الا اللہ اللہ اکبر, کافی بھی ہو رہے ہیں جو آپ کہہ سکتے ہیں. سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں, الحمد للہ کہہ سکتے ہیں, لا حول ولا قوۃ الا باللہ. شاید جب بھی ہماری بات ہوگی میں آپ کو ایک اور سکھاؤں گا انشاءاللہ. ایک بات میں پوچھنی تھی, وہ جو تعویذ کی بات کرتے ہیں, تعویذ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تعویذ پہنتے نہیں ہیں گلے میں کبھی, ادھر بازو میں؟ جی جی, کوئی لوگ مانتے ہیں اس کو, کوئی نہیں مانتے. بالکل, اس کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اس کی شدید ایک وارننگ دی تھی کہ تعویذ نہیں پہننا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. کیونکہ آپ دیکھیں انسان تعویذ کیوں پہنتا ہے, وہ پہنتا ہے تعویذ کہ اللہ وہ پہنتا ہے تعویذ کہ شاید کوئی نظر سے, بری نظر سے وہ بچے, بری, یا کوئی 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 اگر اس کو بیماری ہے, بیماری دور ہو جائے, یا بیماری سے بچ جائے. ہوتی ہے اس سے دور بیماری؟ کبھی نہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک ان کے صحابی نے ایک دفعہ پہنا ہوا تھا. سیدھا ان کے ساتھ بات کرو. بالکل, آپ ایکچولی دیکھیں الٹ ہوتا ہے. اگر آپ یہ پہنے نا بیماری کو ہٹانے کے لیے یا بیماری کو دور کرنے کے لیے, تو نبی پاک ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے, انہوں نے پہنا ہوا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ کیا ہے, یہ کیا پہنا ہوا ہے؟ انہوں نے فرمایا من الواہنا, کہ میں نے یہ پہنا ہوا کہ میں بیماری سے بچوں, یا بیماری سے میں بچ سکوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزحا, وہ اپسٹ, انہوں نے کہا اس کو اتارو اس کو, انہا لا تزیدک الا وحنا, کہ یہ چیز کی وجہ سے اور بیماری آئے گی, اس کی وجہ سے آپ کو اور بیماری آئے گی. تو جو انسان وہ سرچ کر رہا ہے نا یہ تعویذ سے, شاید دولت, شاید مال, شاید شادی, شاید صحت, اس کا الٹ ہوئے گا. ہاں اس کا الٹ ہے. آپ ایسے دیکھیں ایک اور حدیث, میرے کو پتا کیا ہے سن کے دوجا عمران, مجھے تو سن کے نا ڈر لگنے لگ جاتا ہے, وہ کیا ایڈورٹائز ہوتی ہے. ہاں نہیں, یہ شیطانی چیز ہے آنٹی جی. آپ ایک اور حدیث میں دیکھیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تعلق تمیمۃ فقد اشرک, کسی نے اگر تعویذ پہنا نا انہوں نے شرک کیا. شرک یاد ہے؟ کوئی بولتا ہے کہ وہ نہیں وہ قرآن سے جی اگر پڑھ کے کوئی باندھ لے بے تو وہ ٹھیک ہے. تو اس پہ دو باتیں ہیں. پہلی بات آتی ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں اس میں قرآن ہے, میں اور پانی میں اس کو گول کے پی سکتا ہوں, اس کا کیا مطلب؟ تو کوئی کہتے ہیں اس میں قرآن ہے. تو پہلی چیز ہے کہ مجھے آپ پہ ان میں بھروسہ نہیں ہے کہ قرآن ہے, جو کہ کافی میں نے کھولی ہوئی ہیں, اس میں دیکھا کہ وہ شیطانوں کے نام لکھے ہوئے ہیں, کیونکہ یہ ان چیزوں میں جادو کرتے ہیں, ان چیزوں کے ساتھ وہ جادو کرتے ہیں. بلیک میجک, ہاں ہاں ہاں, کالا علم, کالا جادو جو کہتے ہیں. تو یہ پہلی بات ہے. دوسری بات ہے کہ کوئی صحابہ اکرام تھے, ایک صحابی تھے جو آیت الکرسی وہ لکھتے تھے وہ کاغذ پہ ان کے چھوٹے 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 بچے کے لیے, کیونکہ چھوٹا بچہ نہیں پڑھ سکتا, چھوٹا بچہ نہیں پڑھ سکتا نا, تو وہ ان کے لیے کرتے تھے کیونکہ وہ بیبی تھا. تو انہوں نے کہا کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آیت الکرسی آپ پڑھیں تو اس کے کافی فضائل ہیں, جیسے شیطان رات کو نہیں آ سکے گا آپ کی طرف. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے جو بچہ ہے نہیں پڑھ سکتا تو میں کاغذ پہ لکھتا ہوں. تو کاغذ پہ لکھ کے اس کو باندھ دیتے تھے؟ وہ باندھنے کا نہیں, یہ نہیں تھا آئی ڈونٹ تھنک, لیکن وہ تھا کہ وہ صرف انہوں نے وہ لکھا ہوا تھا کیونکہ وہ بچے تھے. اب ایشو یہ ہے کہ جب وہ بڑے ہو گئے ان کو ضرورت نہیں تھی, کیونکہ جب بچہ دو سال کا, ایک سال کا, ڈیڑھ سال کا بچہ آیت الکرسی, شاید ایک سال کا, لیکن ڈیڑھ سال کا بچہ آیت الکرسی ایک آیت ہے قرآن کی, وہ تو سیکھ سکتا ہے, اس کا تو حفظ کر سکتا ہے, وہ تو آسان ہے. سو یہ تھا چھوٹی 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 بچوں کے لیے. وہ ایک یہ کرنا چاہتے ہیں, آدمیوں کے لیے, عورتوں کے لیے, یہ پریز ہے. دوسری چیز ہے کہ جو ایک صحابی نے جو کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو انہوں نے کیا نا, یہ صحابی تھے, بہت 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 اچھے آنریبل صحابی تھے, لیکن یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں ہے نا. وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کا تو یہ نہیں کبھی سکھایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا کہ من تعلق تمیمۃ فقد اشرک, جو بھی تعویذ پہنے, جو بھی تعویذ ہوئے, اس نے شرک کیا. سو یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی
बात पे जो जो अल्लाह उनको सिखा रहे हैं, जिनको अल्लाह की तरफ से मिल रहा है, हमें तो उनका फॉलो करना चाहिए। तो ये जो दो हैं जो ओपिनियंस हैं कि पहला ओपिनियन तो है तो जो अगर कुरान उस पर ये नहीं लिखा हुआ या अल्लाह का नाम नहीं लिखा, अगर कुरान नहीं लिखा हुआ तो ये तो नहीं अलाउड। अगर कोई पैनल जिस पर कुरान नहीं लिखा ये तो डेफिनेटली वो उसने शिर्क किया, ये पहली बात है। वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि अगर कुरान लिखा हुआ या नहीं, तो इसका जवाब दो तरफ से है। पहली चीज़ है कि मुझे भरोसा नहीं है कि कुरान इसमें लिखा हुआ है। आपने इतना टाइट बांधा हुआ है, मैं देख भी नहीं सकता, मैं पढ़ भी नहीं सकता। अगर आपने खोला भी, इतना छोटा छोटा लिखा हुआ है कि मुझे पता मुझे तो समझ भी नहीं आती है क्या लिखा है, क्योंकि स्कॉलर्स ने बताया कि अगर आपने कुरान लिखना भी है, एक कंडीशन है कि पता, सॉरी, अगर कुरान आपने बोलना है रुकिया में तो आपको पता होना चाहिए कि क्लियरली क्या इंसान कह रहा है। तो आपने बोला भी नहीं, आपने लिखा, आपने वो चीज़ की जो असल में हम उसको डिसएग्री कर रहे हैं, तो आपने लिखा उस तरीके में जो हमें समझ भी नहीं आ रही। दूसरी चीज़ है जो अगर वाकई कुरान लिखा है तो आपने उसमें कोई हेरा फेरी नहीं की, कोई शैतानों का नाम या काला जादू उसमें नहीं आपने डाला, आपने वाकई कुरान लिखा है। तो फिर दूसरी चीज़ हम कहेंगे कि आपने ये किधर से लिया है? आप सिर्फ एक सहाबी आप लेके आ सकते हैं, अब्दुल्लाह इब्न अमर इब्न आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा उनका नाम था। तो पहली चीज़ है कि उन्होंने अपने छोटे बच्चे के लिए किया था, तो आप तो बहुत बड़े इंसान हैं। दूसरी चीज़ है बाकी जो सहाबी थे उन्होंने उनको कहा ये गलत है, उन्होंने कहा ये गलत है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बीवी थी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, सब ने कहा ये तो गलत है, ये तो अच्छी चीज़ नहीं है, आप ना करें। उन्होंने इस चीज़ का इनकार किया था, वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ऐसे नहीं सिखाया। तो हम अब किसकी बात फॉलो करेंगे, यू नो? सो इन चीज़ों के मुताबिक मैं डेफिनेटली, मेरी नसीहत होगी आंटी इन चीज़ों से वो बिल्कुल दूर रहें। आपका ये जो इस्लाम है बहुत प्योर चीज़ है। आपने देखा कि शायद इंडिया में वो मुसलमान बहुत गलत काम करते हैं, वो कहते हैं मुसलमान वो कब्रों पर जाते हैं, वो दरबारों पर जाते हैं, वो इस्लाम दरबार कहते हैं, दरबार में ये इस्लाम नहीं है, बिल्कुल इस्लाम नहीं है, बिल्कुल इस्लाम नहीं है। बहुत देर की बात है, मेरे डैडी नहीं मानते थे इन चीजों को। हाँ। वो भी ऐसे बहुत बड़े थे, क्या होते हैं, प्रीस्ट होते थे। अच्छा जी। इंडिया में जी। तो अमेरिका में अभी रहते थे, अभी लास्ट ईयर उनकी डेथ हो गई। तो एक बार मेरी मम्मी ने मुझे भेज दिया ऐसी जगह पे, अच्छा, मेरे डैडी घर पे नहीं थे, तो मेरे डैडी को पता चल गया तो फिर बहुत गुस्से हुए। सुभानअल्लाह। वो नहीं ऐसे जाने देते थे हमको। जी जी बिल्कुल। थर्सडे वाले दिन नहीं होता था जी, कभी जी। वो तो जाते हैं ना फिर। अच्छा जी। हाँ हाँ जी। तो फिर मेरी मम्मी को गाली पड़ी फिर। अच्छा। जी सुभानअल्लाह। हाँ, एक बात बोलनी थी मैंने, वो मेरा हस्बैंड है ना, उसकी हेल्थ कुछ ठीक नहीं है लास्ट ईयर से। अच्छा जी। दिसंबर से जब से मैं अमेरिका गई, मैं और मेरा बेटा गए थे, दोनों डैडी मेरे पापा में जब। अच्छा, तो मेरे पीछे बीमार पड़ गया है, तभी से बीमार पड़ा है, अभी तक ठीक नहीं हो रहा है। इसको एंग्जायटी बहुत बढ़ गई। अच्छा जी। इसको भी हम लोग कराते हैं प्रे, साथ में करता है हमारे। अच्छा जी। तो इसको जैसे पेशेंट नहीं है, इसमें तो टिकाव में नहीं आता किसी। अच्छा जी। जगह पे बैठता नहीं है। अच्छा जी। क्या करें इसको? आंटी वो क्या इसके आगे मैं इसको मैं ये बोलता रहे, रात को नींद नहीं आती इसको, अल्लाह इल्ला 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 इसको बोला कि सारी रात बोल जाया कर मुंह में, है ना जी, बेड के ऊपर पड़ा पड़ा। हाँ, तो कुछ तो तेरे को हेल्प होएगी है ना, हक नहीं? जी ओ बिल्कुल, लाजमी होएगी, लाजमी। अगर वो एक एक वो एक एक स्पेसिफिक सारा दिन मैं वो फिर लगा के देती हूँ टीवी के ऊपर, मक्का का वो लाइव आता रहता है ना। जी जी, माशाल्लाह, वो अच्छा लगता है मेरे को देखने को, माशाल्लाह। नहीं वो आंटी आप ऐसे उनको करें, आप उनको शायद जो हमारा भाई आपका जो बेटा है वो उनको दिखा सकते हैं, ये वो अज़कार दुआएं हैं जो सोने से पहले पढ़ते हैं, वो पहले पहली चीज। दूसरी सोने से पहले, हाँ, वो स्पेसिफिक दुआएं वो जरूर पढ़ें। वो है कुरान में? हाँ, कुरान में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में, कुरान में। मेरे पास पंजाबी की भी, मेरे बेटे ने मेरे को लेके दी, मैं पढ़ती हूँ रात को कभी। अच्छा जी, थोड़ी। क्या वो अज़कार वो लिखे हुए हैं पंजाबी वाली? अच्छा जी, वो असल में वो अरबी में पढ़ने चाहिए, तो ट्रांसलेशन उसकी पंजाबी में आप फिर उसके बाद पढ़ लें, लेकिन जो जिक्र है वो अरबी में, तो फिर उसके बाद आप
वो ट्रांसलेशन पंजाबी में जरूर ले लें. तो वो लिखा थे वो अरबी, पंजाबी, इंग्लिश एंड अरबिक, आई थिंक तीनों है. अच्छा जी, फिर वो फिर सही है वो. दूसरी चीज़ है कि वो आप जो अगर कोई बीमार हुई ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन पर सूरतुल फातिहा पढ़ें. वो जो कुरान की पहली सूरत, वो छोटी सूरत, वो 7 दफ़ा आप उन पर पढ़ें. मेरे बेटे को बता दोगे आप? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, दूँ मैं उसको. जी दे दें बिल्कुल इंशाल्लाह. हेलो, अस्सलाम वालेकुम ब्रो. वालेकुम सलाम, हाउ यू डूइंग अखी? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड. यू? माशाल्लाह अखी, माशाल्लाह. यू गिव दावत टू योर मदर एंड फादर? हां, yeah. After watching your videos, أخي, actually, yeah. That is so beautiful. Like, yeah. Allahumma barik. You brought with Allah's permission your mom and dad to Islam. أخي, wallahi, you done something amazing. Wallahi, yeah. This is from the highest forms of bir walidain, from the highest forms of goodness and kindness to your parents. And if you're being good, yeah, to your parents, the best thing you could do is to give, yeah, to, you know, guide them to Islam. May Allah honor you, akhi, fi dunya wal akhirah. Ameen. Akhi, with regards to your father, your mother mentioned he's sick, so I was just suggesting, you know, he can't sleep, so to get him to do the adhkar, you know, the remembrances before you sleep. So yeah, yeah, I'm sure you've got the book Fortress of Muslim, or you could probably download the app somewhere. It's got, yeah, the things to say before you sleep. The second thing I was going to say is, you know, if someone's sick, you recite Surat al-Fatiha on them 7 times. Yeah. Yeah. And the third thing, obviously, is dua. He should make lots of, yeah, dua in whilst making that dua, manifesting tawheed, complete oneness of Allah in terms of servitude and asking and neediness of Allah Azza wa Jal. And all of these three things, a foundation that they should be built upon is just knowledge. As in, you know, teach him tawheed, you know, maybe watch some videos online, and maybe then explain it to them. Or I'll even try and find some mashayikh who have delivered in Punjabi, because I think that might be a bit easier for them to listen to. I'll try and find some links and send it to you, inshallah. Inshallah. Yeah. How does that sound? That sounds perfect. Amazing. I wanted to also say I've got a brother who's autistic, so like he can't speak, but I feel like he wouldn't be able to do anything himself. So, like, is there anything I can do for him in regards to, like, reciting anything or putting on any recitations? Yeah, you can do ruqya on him. Yeah, you can definitely recite on him. You can definitely recite on him. Is he not able to speak at all, or is it that he finds it hard? No, he can't speak. He's on the high spectrum for his autistic behavior. So, like, he can't speak. I ask Allah to cure him. Allah cures him. I mean, you can definitely read on him. You can do ruqya on him. You know, unfortunately, I'm not an expert when it comes to like how to deal with people who've got like, you know, these kind of issues, special needs and whatnot. But definitely, for what it's worth, you can recite on someone. Yeah, there's nothing wrong with that. Yeah. Yeah. Mashallah. Mashallah. So how's everything? Everything's good. Yeah, alhamdulillah, it's good. I feel like ever since I started doing the, you know, the Muslim Survival Guide, I've been feeling like more, my soul's been more pure, if that makes sense. Like, I feel like the purity, alhamdulillah. And like, I was hoping to like meet you guys, you know, whenever you have the meetup that you usually do, I think you mentioned. Yes, inshallah. Yeah. Inshallah. Bro, we're definitely gonna be. I'm so, by the way, happy, mashallah. I love to know when someone's a student on the Muslim Survival Guide, because that means you're a bit closer to us. You're from the special group of students, mashallah. So may Allah honor you. Allahumma ameen. And I'm really glad you're having an amazing time. One of the things that we are gonna do, inshallah, it's definitely one of our absolute top priorities, that soon as these, you know, meeting up, social distancing restrictions get a bit loosened, we're going to arrange a meetup between the Muslim Survival Guide students. Definitely, definitely, inshallah. Yeah. I really want to see each and every single one of you in person. I really do. So it's definitely something that we're going to be looking forward to, inshallah, my bro. Yeah. Inshallah. Okay, listen, I'll leave you guys to it, inshallah, because I have to go and pray. Yeah. Please give my salam to your mother and let her know, inshallah, if she ever wants to speak again or has any other questions, I'm more than happy to speak with her. I really enjoy talking to her. She's awesome, mashallah. Just let her know. I just have to go pray now. But inshallah, if she ever wants to talk again, I'm always going to be here. Inshallah. Inshallah. Okay. It was nice speaking to you too. It's very been a nice while. Speaking to you. Very nice speaking to you, my brother, my noble brother. Yeah.
MashaAllah. Yeah. Listen, you take care of yourself, okay? You too. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. We want many things in life, but one thing that summarizes all that we want is we want good. We want goodness. Allah subhanahu wa ta'ala tells us in the Quran how we can all acquire goodness. Primarily in the next life, which is what really counts, right? Because what point is there if you had so much good in this world, but in the next life, you are a loser? In Surah Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala said, لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Allah subhanahu wa ta'ala said, you will not reach goodness. You will never acquire it until you spend for the sake of Allah out of that which you love. When this ayah came down, there was a companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam who owned a beautiful garden. And it was very beloved to this companion. The moment he heard this ayah, he wanted to implement it straight away, because although he had a beautiful, lovely garden, he knew that there was a greater good, which was the garden in the next life, the garden of Jannah that he wants. So he came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and he gave it in the cause of Allah. Like, if you deep it for a second, when you love something, you spend money on it. You love your children, you spend money on your children. You love yourself, you spend money on yourself. But you're supposed to love Allah and Islam more than all of these things. How much have you spent in Allah's cause? The Prophet sallallahu alaihi wasallam had companions there that were willing at the drop of a hat to fund whatever cause it was that was needed to be funded for the sake of Allah. And we today, in similar fashion, are reaching out to you. If we can get 100 people to give £50 at the link below, you can help us in getting closer to our next target. And if you can't give 50, give 50p. Remember what Allah said in the ayah, وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Whatever you give from good, Allah knows. You may give £50, you may give 50p, you may give 5p. But that could be the reason for you to enter paradise. With that said, please click the link below. And we're going to carry on doing what we do, but we need you, with Allah's permission, to do what you need to do. And that's to support the cause of Allah. Assalamu alaikum. Peace.